ये देखो फ्रेंड्स हैन। वाओ हेलो फ्रेंड्स, ये देखो इतने सारे कलरफुल मडी टॉयज हैं। वाओ ये देखो ब्लू कलर, ऑरेंज कलर, पर्पल कलर, ग्रीन कलर, येलो कलर। वाओ ये देखो इतने सारे कलरफुल मडी टॉयज हैं। चलो सभी को कलेक्ट करते हैं। ओहो ये देखो ब्लू कलर, चलो इसे कलेक्ट करते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स ये देखो पर्पल कलर। बूम। वाओ ये देखो ऑरेंज कलर, चलो इसे भी कलेक्ट करते हैं। बूम। ओहो ये देखो फ्रेंड ग्रीन कलर, चलो इसे भी कलेक्ट करते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स ये देखो पिंक कलर, चलो इसे भी कलेक्ट करते हैं। वाह बूम। ये देखो फ्रेंड्स येलो कलर मडी टॉय, चलो इसे भी कलेक्ट करते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स वाह ये देखो ब्लू कलर मडी टॉय, चलो इसे भी कलेक्ट करते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स ये देखो ओहो ग्रीन कलर मडी टॉय, चलो इसे भी करते हैं। बूम। ओह ये देखो फ्रेंड पिंक कलर हैमर, चलो इसे भी कलेक्ट करते हैं। बूम। ओह ये देखो येलो कलर, चलो इसे भी कलेक्ट करते हैं। बूम। वाओ फ्रेंड्स ये देखो ग्रीन कलर मडी, चलो इसे भी कलेक्ट करें। वाओ ओह ये देखो वेरी वेरी अमेजिंग ऑरेंज कलर मडी टॉय, चलो इसे भी कलेक्ट करते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स अब सेकेंड लास्ट वाले को कलेक्ट कर लेते हैं। वाओ ये देखो फ्रेंड्स लास्ट वाला मडी टॉय पर्पल कलर, चलो इसे भी कलेक्ट कर लें। ये देखो फ्रेंड्स हमने सभी मडी टॉयज को कलेक्ट कर लिया है। चलो सभी को क्लीन करते हैं इस क्लीन वाटर से। वाओ ये देखो कितना क्लीन वाटर है। सबसे पहले इस ऑरेंज मडी टॉय को क्लीन करते हैं। वाओ चलो ये देखो हल्क। दिस हल्क इज वेरी वेरी एंग्री, चलो इसे हम लोग यहाँ रख देते हैं। चलो फ्रेंड्स अब दूसरे मडी टॉय को क्लीन करते हैं। वाह ये देखो पिंक कलर मडी टॉय। ये देखो फ्रेंड थॉर का हैमर। दिस हैमर इज वेरी वेरी अमेजिंग लाइटनिंग एंड शाइनिंग, चलो इसे भी हम लोग यहाँ रख देते हैं। चलो फ्रेंड्स अब इस वाले येलो वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। वाओ ये देखो फ्रेंड्स आयरन मैन का मास्क। दिस मास्क इज वेरी वेरी अमेजिंग, चलो इसे हम लोग इसके ऊपर रख देते हैं। चलो फ्रेंड्स अब इस ब्लू वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। ये देखो टॉकिंग टॉम। दिस टॉम इज वेरी वेरी अमेजिंग एंड फनी। म्याऊ म्याऊ। चलो इसे हम लोग यहाँ रख देते हैं। चलो फ्रेंड्स अब इस वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। ग्रीन कलर। वाओ ये देखो हल्क। दिस हल्क इज वेरी वेरी पावरफुल एंड एंग्री हल्क, चलो इसे भी हम लोग यहाँ रख देते हैं। चलो फ्रेंड्स अब इस वाले मडी टॉय को हम लोग क्लीन करते हैं। ब्लू कलर। वाओ ये देखो एलिफेंट। Dance with the elephant. Dance. This elephant is very very big and fat, चलो इसे भी हम लोग यहाँ रख देते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स अब इस ब्लू वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। वाव ये देखो हॉर्स। दिस हॉर्स इज वेरी वेरी फास्ट इन रनिंग। चलो इसे भी हम यहाँ रख देते हैं। चलो फ्रेंड्स अब इस वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। पर्पल कलर मडी टॉय। ये देखो बियर। दिस बियर इज वेरी वेरी फैट, चलो इसे भी हम लोग यहाँ रख देते हैं। वाओ बूम अमेजिंग। चलो फ्रेंड्स अब इस पिंक वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। वाओ ये देखो डायनासोर। दिस इज वेरी वेरी बिग एंड पावरफुल डायनासोर, चलो इसे हम लोग यहाँ रख देते हैं।
बूम। चलो फ्रेंड्स, अब इस येलो वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। वाओ ये देखो, हे, ये देखो फ्रेंड्स, गोट, बकरी, मैं। दिस गोट इज वेरी वेरी अमेजिंग। चलो फ्रेंड्स, इसे भी यहाँ रख देते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स, अब इस वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। वाओ ये देखो, ग्रीन कलर मडी टॉय। हे, ये देखो फ्रेंड्स, ऑक्स। दिस इज वेरी वेरी पावरफुल ऑक्स। चलो इसे भी हम लोग यहाँ रख देते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स, अब इस वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। हे, वाओ ये देखो, गॉडजिला। दिस इज वेरी वेरी बिग एंड पावरफुल गॉडजिला। चलो इसे भी हम लोग यहाँ रख देते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स, अब सेकेंड वाला लास्ट वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। हे, ये देखो फ्रेंड्स, हैन। दिस ग्रीन हैन इज वेरी वेरी अमेजिंग एंड शाइनिंग। चलिए इसे भी हम लोग यहाँ रख देते हैं। बूम। चलो फ्रेंड्स, अब लास्ट वाले मडी टॉय को क्लीन करते हैं। वाओ ये देखो, पर्पल कलर। ये देखो फ्रेंड्स, राइनासोरस। दिस राइनासोर इज वेरी वेरी फैट बिग। इसे भी हम लोग यहाँ रख देते हैं। बूम। वाओ ये देखो फ्रेंड्स, हमने सभी मडी टॉयज को कलेक्ट कर लिया है। वाओ कितने अमेजिंग है सारे के सारे। वाओ, टाटा, बाय बाय, सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दो।